तो हेलो गाइस, मेरा नाम है अथर्व और आज हम अनबॉक्स करने जा रहे हैं ये लेनोवो का फाइट एंड वायरलेस कॉम्बो। कीबोर्ड और माउस दोनों मिलता है। इसकी एक्चुअल प्राइसिंग की बात करें तो आप देख सकते हो इधर कि 3440 रुपीज़ और पर मेरे अमेज़ोन पे मुझे ये मिला 1600 का, तो बहुत अच्छी डील मिल गई है। और ये लेनोवो का ही कीबोर्ड है और एकदम अभी के अभी बना है 4 महीने पहले बिफोर द लॉकडाउन। और जल्दी से हम इसे खोलते हैं, मैं सारे स्पेसिफिकेशन आपको बताता हूँ। तो ये पहला टेप, और तो इसकी खास बात लगी कि इसके आइलैंड कीज है जो कि मुझे बहुत पसंद आए, जो कि एक काफ़ी सॉफ्ट टाइपिंग का एक्सपीरियंस देते। मैंने कभी ट्राई नहीं किया, पर रिव्यू करते समय मैं दिखा दूंगा आपको कि ये सच में स्मूथ है या नहीं है। तो ये स्पिल रेजिस्टेंट कीबोर्ड है, मतलब वाटरप्रूफ कीबोर्ड है, वाटर रेजिस्टेंट कीबोर्ड है, और आइलैंड की डिज़ाइन है, और माउस भी बहुत अच्छा दे रखा है इन लोगों ने। और फिर इधर जाते तो इधर इनकी कितने बैटरी वो सब, और बैटरी की लाइफ 12 महीने है, और 2 बैटरी AA की लगती है। कनेक्टिविटी 2.4 गीगाहर्ट्ज़ पे होती है वायरलेसली, और ये विंडोज़ 7, 8 और 10 पे चलता है। तो जल्दी से हम इसे खोलते हैं। ये लोगो लेनोवो का जो लोगों के साथ टेप है वो हम निकाल देते हैं। और इसके बाद ये इसकी खास बात लगी कि ये वाटरप्रूफ है कम्प्लीटली। तो जनरली आजकल के सारे कीबोर्ड में वाटरप्रूफ है, और वो अच्छी बात है, वाटरप्रूफ होनी चाहिए। तो अब हम इसे खोलते हैं। लेनोवो ने थोड़ा डिफ़िकल्ट कर दिया पैकिंग, थोड़ा आसान कर दे सकते थे, तो कोई बात नहीं। हर प्रोडक्ट उसका अलग अलग पैकिंग करता है, जैसे एप्पल एकदम स्मूथ पैकिंग करता है, और ये इस तरह से खोलता है। और ऊपर दिए गए मिलेंगे हमको ये एक मैनुअल, फिर ये कनेक्टिविटी का जो है वो सब, और इसकी जो डिस्टेंस है वो लगभग 10 मीटर तक जाती है। इन लोगों ने सेल दे रखे हैं। और ये माउस है, और हम इसे निकाल देते हैं प्लास्टिक से। तो आप देख सकते हो ये बहुत अच्छा माउस है, मुझे बहुत पसंद आया। आप इसे अच्छी तरीके से यूज़ कर सकते हैं। और फिर ये हमारा कीबोर्ड आ गया, इसे भी हम साइड करते हैं इस बॉक्स को। ये बैटरी ले लेते हैं इधर, और ये बॉक्स को फेंक देते हैं। और कीबोर्ड की बात करें तो कीबोर्ड में निकाल रहा हूँ, और ये मुझे इसका बिल्ड क्वालिटी बहुत अच्छा है। मतलब आप जब इसे छूते हैं तब आपको एक प्रीमियम फील आएगा, जो कि गेमिंग कीबोर्ड में होता है। और ये बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल है टाइपिंग करने के लिए। ये देखिए, बिल्कुल भी नॉइस आती नहीं है, मतलब थोड़ी आ जाती है, पर उतना तो अच्छा है, आसान हो जाता है। और वो टक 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 वाली आवाज़ बिल्कुल नहीं आती। इसमें आपको स्मार्ट फंक्शन कीज भी दे रखे लेनोवो की तरफ से, और इसमें एक बैटरी का इंडिकेटर है और एक नम लॉक है। और इसकी इधर पीछे के देखें तो इधर इन लोगों ने एक सेल डालने की स्लॉट दिया है, एक AA की, और इसे बंद कर सकते। और ये मुझे खास बात लगी, स्टनिंग डिज़ाइन है ये, खुलते ही स्टनिंग लुक आ जाता है। और ये आपको एक डिग्री देगा, डिग्री हो गया है तैयार। और अब आप इसे आसानी से कंट्रोल कर सकते हैं, मतलब मुझे कोई दिक्कत नहीं आ रही। ये डिलीट किया इधर दे रखा है, तो बहुत अच्छा है, और मुझे बहुत बिल्ड क्वालिटी अच्छी लगी। इसके टाइपिंग के
ड्यूरेबिलिटी की बात करें तो लेनोवो क्लेम करता है कि ऑलमोस्ट 5 मिलियन टाइम से काम करेगा, और जो कि बहुत है। और माउस भी काफ़ी अच्छा दिया गया है इन लोगों ने। इसे खोल के देखते हैं कि ये देखिए एक बटन भी है माउस को ऑन ऑफ करने के लिए, और ये इधर से खुल जाता है बैटरी के लिए। तो ओवरऑली मैं आपको खोल के भी दिखाता हूँ कि ये देखिए ये निकल जाता है आसानी से। इधर भी एक सेल डलेगा तो, और इधर से बंद हो जाएगा फिर से। ये देखिए ये बंद हो गया और आप यूज़ कर सकते हैं। तो मुझे बहुत पसंद आया ये। तो आपको एक वायरलेस कीबोर्ड चाहिए तो आई वुड से कि ये बेस्ट कीबोर्ड है। मतलब एक बजट में बहुत बेस्ट कीबोर्ड है, अप टू 2000 में। तो आप इसे ज़रूर ले सकते हैं आपको चाहिए तो। और मैं मिलूँगा हमारी एक नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय। खास बात लगी कि इसे आप खोलते हैं तो इसमें आपको यूएसबी नहीं मिलता देखने के लिए, पर ये जो एरो है इसको खोल दीजिए और ये एक पिन इधर यूएसबी आ जाए। और ये इसकी खास बात है कि एक ही यूएसबी से माउस और कीबोर्ड दोनों चल जाते हैं। तो ये मुझे बहुत अच्छा लगा। और ये भी बहुत स्लिम है, मतलब बहुत छोटा है, तो आपके लैपटॉप के साइज़ में बिल्कुल बड़ा नहीं होगा, ये फिट हो जाएगा। और टाइप सी है तो कन्वर्टर यूज़ करके माइक्रो यूएसबी में कन्वर्ट कर लेना, यूएसबी ए मतलब। और
ठीक है फिर तो हम मिलेंगे हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।